إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار قال سبحانه وتعالى يا بني آدم قد أنزلنا عليكم لباسا يواري سوآتكم وريشا ولباس التقوى ذلك خير میں سمجھتا ہوں یا تو کل کے موضوع کا اثر ہے یا تو آج کے موضوع کا اثر ہے کچھ لوگ شاید ڈر کے نہیں آئے کہ معلوم نہیں آج بھی 12 بجاتے ہیں روزانہ آج 1:30 بجانے والے ہیں یا پھر کچھ لوگوں نے سوچا ہوگا ارے حجاب اپنا مسئلہ تو ہے نہیں اور ویسے بھی خواتین ہماری حجاب کرتی ہیں تو پھر یہ سن کے کیا ہوگا بہرحال یہ ایک بہت ہی اہم موضوع ہے جس سے سماج کا سدھار اور بگاڑ جڑا ہوا ہے حجاب یا جس کو آپ کہیں پردہ یہ دعوتی اعتبار سے یا معاشرتی اعتبار سے بہت ہی اہمیت کا حامل ہے دعوتی اعتبار سے اس لیے کہ عام طور سے اسلام کو بدنام کرنے کے لیے اسلام کے بارے میں غلط فہمی پھیلانے کے لیے لوگوں کو اسلام سے دور کرنے کے لیے عورت کا موضوع اسلام کے مخالفین کے لیے بہت ہی کارآمد موضوع ثابت ہوتا ہے کہ کسی طرح سے بتا دو کہ عورت جیسی بیچاری کے اوپر اسلام جیسے ظالم دین میں کتنا سخت معاملہ ہے تو عورت کے ایشو پر عورت کے موضوع پر اسلام کو برا ثابت کر دو اس کو ظالم ثابت کر دو لوگ اپنے آپ اسلام سے دور ہو جائیں گے اور پردہ اور طلاق یہ دو موضوع ایسے ہیں جو مخالفین اسلام کے لیے ایور گرین موضوع ہیں کبھی بھی کسی سے بھی بات کرو اپنے آپ کو اسلام سے بدزن ہو جائے گا ارے کیا بیچاری دیکھو اس کو پردے میں بند کر کے رکھ دی اتنی خوبصورت ہے اس کو کھلا رہنا چاہیے اس کو دیکھو اسلام میں عورت کی خوبصورتی اس کی زینت کی کوئی قدر ہی نہیں ہے یا دیکھو عورت اس کو طلاق دے کے ایک آدمی اپنے سے دور کر سکتا ہے طلاق بول دیا اس کو طلاق ہو جاتا ہے اور ویسے بھی چونکہ 3 طلاق کا معاملہ ہمارے ہاں بہت عام ہے جو کہ ایک اختلافی مسئلہ ہے طلاق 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 ایک آدمی بول دیتا ہے زندگی بھر کوئی اس کو پوچھنے نہیں آیا اگلے دن نیوز میں آ جاتا ہے پوری دنیا بھر میں ہوتا ہے دیکھو اس آدمی نے غصے میں آ کے بیوی نے چائے نہیں دی اس نے 3 طلاق دے دی ایک ساتھ اب بس یہ اس کے لیے حرام ہو گئی ہے کل 3 طلاق ہو گئے آج حلالے کی تیاری شروع ہوئی ہے نور علی نور بلا پر بلا اور ساری دنیا پھر اس موضوع کو لے کر چرچا اور ڈسکشن اور کیا کچھ نہیں کرتی اور ہر آدمی اس پر اپنی رائے پیش کرنے لگتا ہے کہ ایسا ہونا چاہیے ایسا نہیں ہونا چاہیے ساری دنیا بیٹھ کر اس کو ٹی وی پر دیکھتی ہے نیوز پیپرز میں پڑھتی ہے انٹرنیٹ پر اس کے بارے میں ایک دوسرے کو سب
मालूमात, ईमेल और क्या कुछ नहीं करते हैं। पूरी दुनिया में एक शोर मच जाता है, इस्लाम बुरा है, देखो क्या इस्लाम है। ये औरत का मौजू बहुत हसास है और दावती एतबार से ये चीज़ है, और माशरती एतबार से पर्दे के मामले में ये है कि आज एक बहुत बड़ा सबब है दुनिया में फसाद और बिगाड़, बेहयाई के आम होने का, कि ख्वातीन में पर्दे की बजाय इजहार जीनत आम हो चुका है और फैशन बिगड़ते बिगड़ते बहुत ही बदनुमा शक्ल इख्तियार कर गया है कि एक आदमी जो वाकई मुत्तकी बनने की तमन्ना रखता हो उसके लिए मुत्तकी बन के रास्ते पर चलना मुश्किल हो गया है। आज फैशन इस हद तक के आगे बढ़ चुका है, इसके नतीजे में इस बेपर्दगी की वजह से जो फसाद है, जो बिगाड़ है, ये किसी पर छुपा हुआ नहीं है, हर आदमी इसको समझ सकता है। तो पर्दे का मौजू एक बहुत अहम मौजू है। कोई आदमी दावत के मैदान में उतरना चाहता है तो उसको इस मौजू से मुतालिक तैयार होना चाहिए। कोई आदमी चाहता है कि माशरे के अंदर बेहयाई ख़त्म हो, माशरा खैर की बुनियाद पर कायम हो, माशरे से गंदगी निकले, तो उसको हिजाब के सिलसिले में मालूमात होना चाहिए। इसलिए कि माशरे में अगर हिजाब नहीं है तो उस माशरे में बिगाड़ होना यकीनी है। क़ुरान सुन्नत में हिजाब की क्या अहमियत है, देखिए इस मौजू के दो हिस्से हैं। एक ये कि पर्दा क्यों ज़रूरी है, बेपर्दगी क्यों बुरी है, एक तो ये मौजू है, इसकी अहमियत। और दूसरा मौजू है कि वाकई पर्दा कैसा करना चाहिए। तो मैं समझ सकता हूँ कि ये एक बहुत बड़ा मौजू है, दलायल और सारी उसकी बातें कि ये पर्दे की रिवायत है, ये आयत है और इस तरह से पर्दा करना चाहिए, ये साबित है, ये साबित नहीं है, ये एतराज़ है, इसका ये जवाब है। तो ये जो मौजू है एक बहुत बड़ा मौजू है। आज की इस गुफ्तगु में इससे क़त्ए नज़र के पर्दा की तफसील क्या है, चेहरे का पर्दा करना चाहिए नहीं, हाथ है कि नहीं है, पाँव है कि नहीं पर्दे में, एक बहुत बड़ा मौजू है। ये एक अलग रखते हुए आज हम सिर्फ इस बात पर गुफ्तगू करेंगे कि पर्दा क्यों ज़रूरी है, इसलिए कि बाद की चीज़ पहले पर मबनी है। भाई हमको पर्दा करना ही नहीं है तो कैसा करना है, कौन देखेगा। लेकिन जब वाकई इंसान को एहसास हो, ख्वातीन को एहसास हो कि पर्दा करना चाहिए, ज़रूरी है, हिजाब ज़रूरी है, और बेहयाई तबर्रुज, तबर्रुज उसको कहते हैं कि अपनी जीनत का इजहार करना, तबर्रुज बुरा है। जब तक ये एहसास इंसान को, एक औरत को पैदा न हो, वो पर्दे की तरफ कैसा करना आएगी नहीं। भाई एक आदमी को नमाज़ पढ़ना ही नहीं है, हाथ किधर बांधना है का मसला ही नहीं उसके लिए। हाथ ऊपर बांधूँ, नीचे बांधूँ, हाथ छोड़ूँ, क्या करूँ, भाई मेरे को नमाज़ पढ़ना ही नहीं, तो झगड़ा ही नहीं है, सबसे सुखी मैं हूँ, आप लोग पढ़ के दुखी हो हाथ का बांधना, हम तो पढ़ते ही नहीं, तो हमारे लिए कोई दुख है ही नहीं। इसी तरह से एक औरत के लिए जब पर्दा करना ही नहीं है, कैसा करना, क्या करना, क्या दलील है, कौन सा पर्दा है, कौन सा नहीं है, इसको उसके सामने पेश करना बेमाना है। इसलिए सबसे पहले दिल में अमल की तरगीब, अमल की चाहत ये पैदा करना ज़रूरी है, उसके बाद अमल की तफसील होगी, इसको याद रखिए। अमल की तरगीब अमल की तफसील से पहले होना चाहिए। जब अमल की तरगीब दे दी जाए, उसको समझ में आए वाकई ये चीज़ है, फिर उसकी तफसील आप उसको बताएं कैसा करना है, क्या करना है, तो ये कुछ माना रखता है, वरना बेफायदा काम हो जाता है। लिहाजा आज की इस गुफ्तगु में हम पर्दे की अहमियत, बेपर्दगी की बुराई और बेपर्दगी के असबाब, आप यही कितना बड़ा है आप समझ सकते हैं, पर्दे की अहमियत और सलफ में पर्दे का अहतमाम, बेपर्दगी की बुराई
और बेपर्दगी के असबाब, ये आज का हमारा कोटा है, इतना पूरा करना है अपने को। अल्लाह ताला हमको हक बात कहने की और सुनने की तौफीक अता फरमाए और उसके मुताबिक जीने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह ताला ने इंसान को पैदा किया तो लिबास दिया था, इसीलिए जन्नत में आप देखें आदम अलैहिस्सलाम से अल्लाह ने कहा था कि जन्नत में अल्ला तजुअ फीहा वला तअरा, ये जन्नत ऐसी है कि इसमें न तुमको भूख लगेगी और न तुम बरहना होगी। बेलिबास नहीं थे वो लोग, वो लिबास वाले थे। फिर जब फल खाया है तो लिबास उतरा, तो लिबास था उनको, उनके बदन के हिस्से जो छुपाने चाहिए अल्लाह ताला ने जब उनको पैदा किया तो उनको लिबास भी अता किया। और इंसान को अल्लाह ताला ने लिबास का फहम दिया। बच्चा पैदा होता है कपड़े पहन के पैदा नहीं होता है, आता है कि कपड़े वपड़े पहन के कंघी उंगी करके, नहीं, बरहना पैदा होता है। उसके बाद उसको एक ज़माने तक के लिबास का होश नहीं होता है, धीरे धीरे उसको समझ में आता है कि जिस्म को छुपाना चाहिए। फिर बाद में उसका लिबास छीन लिया जाए तो अपने आप को छुपाता है। लिबास का ये सेंस, ये एहसास, अपने आप को छुपाने का एहसास अल्लाह ने दिया और उसके लिए अल्लाह ताला ने लिबास भी अता किया, उसको नाजिल किया, उसको सिखाया कैसे लिबास अपनाते हैं। अब बताइए अगर हमको ये सेंस ही नहीं होता तो आज हम क्या होते हैं। अल्लाह ने हमको लिबास, इंसान की इज्जत है, अल्लाह ने दिया उसको। एक लिबास वो है जिससे आदमी अपनी सितर को ढांपता है, जिस्म की वो जगह, वो हिस्से जिस्म के जिनके खुलने से वो शर्मिंदा हो जाता है। एक लिबास एक हिस्सा तो वो है कि उसको ढांपना चाहिए, लेकिन इसी के साथ साथ अल्लाह ताला ने इंसान की सितर को ढांपने के साथ अल्लाह ताला ने इंसान को जीनत भी, जीनत के तौर पर भी लिबास दिया। अच्छे अच्छे कपड़े, दूल्हा बनता कैसा पहनता कपड़े, ईद का दिन है अच्छे कपड़े पहनता, कहीं बाहर जा रहा अच्छे कपड़े पहनता है। कपड़े को न सिर्फ ये कि सितर को ढांपने वाला, बल्कि अल्लाह ताला ने कपड़े को उसके लिए जीनत भी बनाया है, लिबास को उसके लिए जीनत बनाया है। अल्लाह ताला फरमाता है या बनी आदम, ए आदम की औलाद, कद अनज़लना अलैकुम लिबासन युवारी सौआतिकुम वरीशा, ए बनी आदम, आदम की औलाद, हमने तुम्हारे लिए लिबास नाजिल किया, उतारा, तुमको दिया, युवारी सौआतिकुम, जो तुम्हारी छुपाने की जगहों को छुपाता है, तुम्हारी सितर को छुपाता है, वरीशा, और जीनत भी तुम्हारे लिए है, तुम्हारी छुपाने की जगहों को छुपाता है, तुमको शर्मिंदा होने से बचाता है, मज़ीद तुम्हारे लिए जीनत भी है जिससे तुम खुश हो जाते हो, तुम्हारे लिए जीनत भी है। वरीशा व लिबास तकवा ज़ालिक खैर, और ये तकवा का लिबास जो है ये ज़्यादा बेहतर है, तकवा का लिबास ज़्यादा बेहतर है। सलफ़ के अक़वाल इसमें हैं कि तकवा का लिबास से मुराद क्या है, ईमान है, दीन है, अमल सालेह है, कि जैसे दुनिया में कपड़ा आदमी के छुपाने की जगहों को छुपाता है, वैसे ही आखिरत के अतबार से अल्लाह के यहाँ एक लिबास है, वो लिबास क्या है, दीनदारी है, दीनदारी है, ईमान है, अमल सालेह है, वो तकवा है। तकवा बतौर लिबास ज़्यादा अच्छा है, तकवा का लिबास तुम्हारे लिए ढांपने के लिए ज़्यादा बेहतर है। आप देखिए उमर रदी अल्लाह तआला को अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ख्वाब में देखा कि एकदम लंबा उनका कपड़ा है। तावील क्या लिया अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, दीन, तकवा के लिबास दीन है, लिबास दीनदारी के लिए भी आता है। व लिबास तकवा ज़ालिक खैर, और तकवा का लिबास दीनदारी ईमान ज़्यादा बेहतर है, ताकि आदमी आखिरत में बरहना ना हो, आदमी आखिरत में जलील और शर्मिंदा ना हो। तो अल्लाह ताला आखिरत में भी दीनदारी की बुनियाद पर लिबास देगा, तो ये दीनदारी है जिसकी बुनियाद पर आखिरत में इंसान को लिबास मिलेगा। तो अल्लाह ताला ने ये बंदों पर एहसान किया कि अल्लाह ने उनको लिबास अता फरमाया ताकि वो अपनी सितर को ढांपे और दुनिया में अच्छा लिबास पहनकर ख़ुद भी खुश हों और एक दूसरे से मिलकर लोग आपस में यानी खुश हों,
ताकि अच्छा लिबास पहनकर लोगों को अच्छा लगे एक दूसरे को देख के। लिबास और हिजाब और पर्दे से पहले ये बात भी जानना ज़रूरी है कि हिजाब का ताल्लुक हया से है। अल्लाह ताला ने इंसान की फितरत में हया रखी है, लेकिन एक हया वो है जो तबान इंसान में होती है और एक हया वो है जो कस्बी होती है, अपने मिजाज को दीनी रुख पर डालने के बाद जो चीज़ पैदा होती है। एक आदमी है, वो हया क्या है? हया हयात से है। एक आदमी है, ज़िंदा है, आप उसके कपड़े खींच लो, उसको शर्म महसूस होगी। क्यों? इसलिए कि हया उसके अंदर ज़िंदगी है, उसको आप कुछ चुभो एहसास होता है, उसको एहसास उसको होता है, उसमें हयात है इसलिए उसको एहसास होता है। तो हया का ताल्लुक इंसान की हयात से है, ज़िंदगी से। वो ज़िंदगी की अलामत है कि इसको कुछ बुरा भी लगता है, इसको कुछ ख़राब लगता है, कुछ ये नहीं भी करता है। अगर गुनाह का इरादा करे, लोगों को देख ले, रुक जाता है। क्यों भाई? उसको शर्म आती है, लोगों के सामने गुनाह कैसे करूँ? इज्जत जाएगी, इज्जत जाएगी। बेइज्जत होने का जो डर है, ये अल्लाह ताला ने इंसान की तबीयत में, उसकी फितरत में रखा है। अब दुनिया में बंदों के आगे बेइज्जत होने का डर ये फितरी है, लेकिन क़यामत के दिन अल्लाह के सामने और दुनिया में भी अल्लाह की निगाह में बेइज्जत होने का डर, ये ईमान है। हया और ईमान का ताल्लुक है। और ज़ाहिर बात है कि जब इंसान से हया निकल जाए, आप बताइए, कई लोग हैं जो गुनाह करते हैं लेकिन हया गुनाह में रुकावट बन जाती है। हया इंसान को बुरी बातों से रोकती है। तो हया इस्लाम के ख़ास औसाफ में से एक वस्फ है जो एक इंसान को बुराइयों से रोकती है, बेहयाई से रोकती है, गंदी ज़बान इस्तेमाल करने से रोकती है। एक आदमी लोगों के सामने हो तो बहुत मौज़ब बात करता है, आबादब बामुलाहज़ा होशियार, अकेले में गाली गलौज भी कर लेता, घर में गाली भी दे देता है, लेकिन अगर लोगों के बीच में हो तो, मस्जिद में हो तो आदमी ज़बान की हिफाजत करता है। आदमी लोगों के बीच में गुनाह नहीं करता है, क्यों? उसके अंदर शर्म होती है। ये शर्म क्या चीज़ है? बेइज्जत होने का डर और बुराई को बुराई समझना। अगर ये भी आदमी से निकल जाए तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया, इदा लम तस्तही फस्ना मा शिच। पिछले ज़माने से एक बात जो चली आ रही है, तमाम अंबिया की तालीमात में से एक बात चली आ रही है, वो क्या है? अगर तेरे अंदर हया ना हो, अब जो चाहे कर। हया अगर निकल जाए इंसान के अंदर से, तो फिर आदमी पाबंद नहीं रहता है, वो जो चाहे करता है। फिर उसके लिए क्या छुपा, क्या खुला, क्या अच्छा, क्या बुरा, जो चाहे आदमी करता है। और आज वही दौर है, आज ऐसा दौर है कि बेहयाई फैशन है, जो बेहयाई न करे वो बेवकूफ़ है कि नहीं? अरे क्या ऐसे कपड़े पहनते, थोड़े खुले खुले कपड़े पहनो। आदमी लोग ऊंचा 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 होते होते आ रहे, बल्कि कुछ लोगों में वो नीचे जा रहे, आदमी लोग बजा में नीचे जा रहे मर्दों के और ऊपर आ रहे औरतों के। होना कैसा चाहिए? उल्टा होना चाहिए। तो ये उल्टा नहीं, वो सीधा था, ये उल्टा है। ऐसे दौर में हमें कि कोई आदमी बहुत अपने अच्छे महजब लिबास पहने, अरे ये क्या है, थोड़ा ऐसा पहन के थोड़ा बॉडी भी दिखाई देती रही एकदम पूरी। तो मर्द का तो मामला चलिए अलग है, ये मामला औरतों के लिए भी आ गया है अभी, कि जितनी अपने आप को नुमाया करे, दूसरों की निगाह में आए उतना अच्छा। आज बेहयाई एक मतलूब चीज़ बन गई है। हया ये बुजदिल है, हया वाला है ये, बहुत शर्मता है, बहुत बेवकूफ़ है एकदम, इसमें डेरिंग नहीं है। डेरिंग क्या है? कपड़े उतार, डेरिंग है ये? कौन सी डेरिंग है भाई? यानी एक आदमी का बरहना होना, अपने आप को बेइज्जत करना अगर डेरिंग है, तो फिर पहाड़ से कूद के मर जाना भी डेरिंग है, ये बेवकूफ़ी है। तो फैशन का कोई दीन नहीं होता है। फैशन कैसा है? जैसे एक कागज़ हवा में उड़ रहा है, कभी इधर कभी उधर, कभी कुछ, कभी गटर में, कभी पेड़ पे जाके, कभी तार पे, कभी दीवार पे, कभी कचरे में। फैशन ऐसा होता है वो।
हाँ, पेड़ जो होता है वो अपनी जगह कायम होता है, उसकी जड़ें ज़मीन में होती हैं, एकदम तना और होता है, साया देता है, फल देता है, ये पेड़ है। दीन ऐसा है, सुन्नत ऐसी होती है, वो कायम रहती है। फैशन, फैशन पहले ज़माने में पैबंद लगाना कैसे था, अरे देखो पैबंद लगा के निकला है, पैच लगा के निकला है, इसके पास पहनने के लिए कपड़े हैं कि नहीं, आज ज़रा फाड़ के दो उसको जीन्स पैंट, और आगे से नहीं पीछे से फाड़ो, और सही जगह से फाड़ो। क्या है ये फैशन है? बने हुए कपड़े नए खरीद रहा है, उसको फाड़ के पहन रहा है, उसको खूब फाड़ो, उस पर पैच लगाओ, और नहीं लगाए तो और ज़्यादा अच्छा है। ये फैशन है। फैशन का कोई उसूल नहीं है, कुछ भी होता है, चाहे वो बालों का फैशन हो, कभी बिल्ली की तरह, कभी कुत्ते की तरह, कभी गधे की तरह, कभी गिलहरी की तरह, कभी कुछ भी हो सकता है। खड़े हो जाएंगे बिल्कुल, यानी क्या बोलेंगे, पॉकीपाइन की तरह, कुछ भी हो सकता है, कुछ उसका ये नहीं, कुछ उसूल नहीं है उसका। कभी गिलहरी की तरह से पीछे छोड़ दे, कभी कभी इधर आधे काटेगा आधे छोड़े, ये कौन सा भाई, ज्योमेट्री के भी खिलाफ है ये, ना ज्योमेट्री ना सिमेट्री, क्या है ये फैशन है। मुसलमान फैशन के साथ बहे शर्म की बात है। जिसके पास मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मर्दों के लिए आइडियल हों और सहाबियात औरतों के लिए आइडियल हों, वो आज के फैशन के पीछे भागे, ये इस बात की अलामत है कि इसके दिल में उनकी अजमत नहीं है, किसी और की अजमत बैठी हुई है। ये उनको अपना रहनुमा नहीं मानता है, ये उनको अपने लिए उसवा नहीं मानती है, इसीलिए किसी और की तरफ देख रही है। तो ये फैशन है, फैशन हमारे लिए दीन नहीं है। दीन में हमको कुछ गुंजाइश दी गई है जीनत के लिए, दीन ये नहीं बोलता तुम लोग एकदम बुरे कपड़े पहनो, कुछ नहीं, जीनत इस्लाम में है, लेकिन वो जीनत नहीं है जो बेहयाई वाली हो, जिसको इस्लाम ने मना किया हो, ऐसी जीनत नहीं है। और वहाँ जीनत नहीं है जहाँ जीनत नहीं होना चाहिए। शौहर के लिए जीनत करो, घर वालों के सामने अच्छे कपड़े पहनो, लेकिन ये कि एक औरत अपनी जीनत का इजहार पराए मर्दों के सामने करे, ये उसके किरदार के लिए बुरी चीज़ है, उसके कैरेक्टर के लिए ऐब है, ये उसके पर्सनालिटी के लिए एक धब्बा है, ये उसकी मेंटालिटी कितनी डिविएटेड है ये बता रही है। तो गैर मर्दों के सामने जीनत दिखाना चाहते, क्यों भाई, क्या मसला है तेरा, क्या प्रॉब्लम क्या है तेरा? वो जीनत का इजहार किसी पराए मर्द के सामने करे, ये उसके इन्फीरियॉरिटी कॉम्प्लेक्स की अलामत है। तो उसको क्या ज़रूरत पड़ी किसी को लुभाने की? तो उसको इज्जत दी अल्लाह ने, तो अपने आप को छोटा बना रही है दूसरे के आगे भागने के लिए, दूसरे को अपनी तरफ मुतवज्जा करने के लिए। क्यों, क्या कमी पड़ गई तेरे पास? तो इस्लाम में हया असल है। अल्लाह के नबी, अल्लाह को हया पसंद है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, इन अल्लाह ताला हयुन सित्तीर, अल्लाह ताला बहुत ही हया वाला है, सित्तीर है, ढांपने वाला है। सत्तार अल्लाह के नामों में से साबित नहीं है, सित्तीर साबित है। अल्लाह ताला बड़ा हया वाला है और सित्तीर है। युहिब्बुल हया अवस्सित्र, और अल्लाह ताला हया और सित्र को पसंद करता है, हया को पसंद करता है और ढांपने को पसंद करता है। यही वजह है कि अल्लाह ताला ने हमारे दिल की खराबियों को ढांप के रखा है। क्या क्या सोचते दिन भर में, और आदमी जो कुछ करता है, कुछ ऐसा आता है लेबल उसके ऊपर, आपके मोबाइल में आपका नेटवर्क और पूरी डिटेल रहती है, लेकिन आपके चेहरे पर आपकी डिटेल नहीं है। कितना बड़ा एहसान है अल्लाह का, है कि नहीं? अल्लाह का बहुत एहसान है। आपकी बैटरी की चार्जिंग दिखाई देती है उसके ऊपर, कितनी है, अरे कम हो गई इसकी। आपके ईमान की चार्जिंग दिखने लगे, लोग बोलेंगे अरे क्या काम का आदमी है ये, देखो इसका ईमान कैसा है। हमारा ईमान का हाल दिखाई नहीं देता है, हमारे तकवा का हाल नहीं दिखाई देता। क्यों? अल्लाह ने उसको ढांप के रखा है। तो ढांपने की चीज़ को अल्लाह ने ढांप के रखा है। बंदे को भी चाहिए कि जिसको अल्लाह ने ढांपने के लिए कहा उसको ढांप के रखे। अल्लाह ताला हया को पसंद करता है, शर्म को पसंद करता है, कि बुरी चीज़ों से आदमी को शर्म आए, बंदों के सामने बुराइयों के इजहार से बंदे को शर्म आए, अल्लाह के आगे बुराइयों के इजहार से बंदे को शर्म आए, अल्लाह को ये पसंद है।
और बंदा उसको ढांपे, चाहे अपना मामला हो दूसरे का मामला हो, गुनाहों को ढांपे, अपने जिस्म के उन हिस्सों को ढांपे जिनका खोलना अल्लाह को पसंद नहीं है, पराए इंसान के सामने, जिसके सामने अल्लाह ने जायज़ नहीं रखा उसको। तो अल्लाह ताला हई है, सित्तीर है, अल्लाह ताला हया और सित्र को पसंद करता है। इस हदीस को इमाम अहमद और अबू दाऊद और नसई ने रिवायत किया है। इसी तरह से इस्लाम की बुनियादी तालीमात, इस्लाम की शान में से हया है, इस्लाम की ख़ास बातों में से एक बात हया है। हया आप समझे, हया के माना होता है बुराई से शर्माना, बुरी चीज़ देखकर उसको बुरा लगना, इसका नाम क्या है, हया, चाहे वो बाहर से आए या अंदर से आए, बुराई पर बुरा लगना इसको हया कहते हैं। क्योंकि ज़िंदा आदमी है उसी को बुरा लगेगा, एक मरा हुआ इंसान है आप उसको कोई चीज़ चुभो दो या उसके जिस्म से कपड़े हटा दो, उसको कुछ भी नहीं लगेगा, उसको एहसास नहीं होगा। हया एहसास की अलामत है और एहसास हयात की अलामत है, इसलिए हया हयात की अलामत है, सिंपल लॉजिक है। तो एक आदमी को हया ना हो ये उसकी मुर्दे होने की दलील है, इसको शर्म ही नहीं, मर्द दिल मुर्दा हो गया इसका, इसके अंदर शर्म ख़त्म हो चुकी है। तो हया दीन में इस्लाम की बड़ी सिफात में से एक सिफत है, इस्लाम की बड़ी चीज़ों में से एक है। इसलिए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, इन लिकुल दीन इन खुलुकन व इन खुलुकल इस्लामी अलहया, हर दीन की एक खसूसी बात होती है, हर दीन में एक नुमाया चीज़ होती है, एक नुमाया वस्फ होता है, एक ऐसी चीज़ होती है जो उस दीन की अलामत होती है। और इस्लाम की अलामत क्या है, इस्लाम की खसूसी सिफत क्या है, व इन खुलुकल इस्लामी अलहया, इस्लाम का अखलाक क्या है, इस्लाम का नुमाया एकदम ख़ास अखलाक इस्लाम का क्या है, हया है, शर्म, बुराइयों से शर्माना, देखने को शर्माना, दिखाने को शर्माना, बोलने को शर्माना, सुनने को शर्माना, है नहीं करते हम इसको, बुरा लगता है हमको, फौरन उसको एहसास हो जाना बुराई से, ये हया है, इसको हया कहते हैं। इसको इब्ने माजा ने रिवायत किया और ये हसन दर्जे की रिवायत है। हया और ईमान का ताल्लुक़ है, हया और ईमान का ताल्लुक़ है, कितना बड़ा ताल्लुक़ है। देखिए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, इन्नल हया अवल ईमान कुरिना जमीअन, हया और ईमान दोनों को जोड़ी वाला बना दिया गया है, हया और ईमान दोनों की जोड़ी है। तो फ़ाइदा रुफ़िया अहदुहुमा रुफ़िया अल-आखर, जब उनमें से एक उठा लिया जाता है तो दूसरा भी उठा लिया जाता है, यानी एक इंसान से हया का निकल जाना ईमान के निकलने का रास्ता हमवार करता है। यानी आप सोचिए, समझने की चीज़ है कि इसको किसी बुराई से बुराई महसूस ही नहीं हो रही, कोई गुना गुना लग रहा ही नहीं, फिर तू अल्लाह को मानता कि नहीं मानता, आखिरत को मानता कि नहीं मानता, कियामत, जन्नत, जहन्नम, अजाब, नेमत मानता कि नहीं, तू तेरे को किसी गुना से एहसास ही नहीं है, बुराई को बुराई समझ रहा ही नहीं, तू तो तेरे पास ईमान है क्या, नहीं है, ये एहसास निकल जाए, यही तो हया है, यही तो हया है। तो हया और ईमान दोनों जुड़े हुए हैं, जब उनमें से एक चला जाए दूसरा भी चला जाता है। तो ये हाकिम की रिवायत है और इमाम अलबहकी ने इसको रिवायत किया है शोबुल ईमान में, और सही रिवायत, इससे मालूम हुआ कि बेहयाई का असर कहाँ होता है, इंसान के ईमान पर होता है। इसलिए अगर कोई औरत बेपर्दगी इख्तियार किए हुए है, वो ये ना समझे कि हम दिल से मुत्तकी हैं, उसके दिल पर उसकी बेपर्दगी का असर लगातार हो रहा है, लगातार हो रहा है। और आगे आइए, हया नबवी औसाफ़ में से है, और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ख़ुद सबसे ज़्यादा हया वाले थे। सहाबी अबू सईद अल-खुदरी रदी अल्लाह तआला फरमाते हैं, कान नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अशद हया मिन अल-अज़राई फ़ी खिदरीहा, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक कुंवारी बच्ची, एक कुंवारी लड़की जो अपने घर के पर्दे में शर्माती है, हया वाली होती है, बाहर आने को शर्माती है, इतनी जो शर्म का लोगों के सामने आने का एहसास उसके अंदर होता है, बुरा लगता है उसको लोगों के सामने आना, अपनी जीनत का इजहार करना, एक लड़की, कुंवारी लड़की अपने पर्दे में जितनी शर्म वाली होती है
उससे ज़्यादा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हया वाले थे। कैसे? फ़ाइदा रा शई अन यकरहु अरफनाहु फ़ी वजहिही, कोई चीज़ जो आपको नापसंद होती अगर आपके सामने होती तो आपके चेहरे पर उसकी नापसंदीदगी का एहसास हमको हो जाता। शरीयत के ख़िलाफ़ कोई काम आपके सामने होता, ऐसा नहीं हो सकता था कि आप उस पर यूं ही गुजर जाएं, आपको बड़ी तकलीफ़ होती थी। दीन के ख़िलाफ़ चीज़ देखकर और आपके चेहरे को देखकर हम समझ लेते थे कि आपको बुरा लग रहा है। इसको हया कहते हैं कि दीन के ख़िलाफ़ अगर कोई चीज़ इंसान देखे अपने अंदर या बाहर या कहीं भी उसके अंदर तकलीफ़ उसको हो, ये उसकी दीनदारी उसके ईमान के ज़िंदा होने की अलामत, ये हयात की अलामत है। एक हयात वो है जो जानवरों में भी होती है, जिस्मानी हयात, एक वो हयात है जो ईमानी हयात, दीनी हयात है, दीन ज़िंदा है इसका भी। जब दीन ज़िंदा होता है तो दीन के ख़िलाफ़ चीज़ से दीन को तकलीफ़ होती है, आदमी के दिल में तकलीफ़ होती है। तो आप ऐसी हया वाले थे कि कोई चीज़ शरीयत के ख़िलाफ़ देखते तो आपके चेहरे पर उसका असर हमको महसूस होता, आपको बुरा लग रहा है, ये गलत काम है, आपको तकलीफ़ होती थी। इसको हया बोलते हैं, इसको हया कहते हैं। इसको इमाम अल बुखारी और मुस्लिम ने रिवायत किया है। हया ख़ुद ज़ीनत है, बेहयाई ज़ीनत नहीं है, बेहयाई तो इंसल्ट है उसके लिए, हया ख़ुद ज़ीनत है। कोई बेहया हो तो अच्छा अच्छा लगता है, लेकिन कोई अदब और हया वाला हो तो ज़्यादा अच्छा दिखता है। हया इंसान के किरदार की ज़ीनत है। एक इंसान बदसूरत भी है लेकिन बाहया, बाउसूल, बाअदब है, वो अच्छा लगता है। लेकिन कोई खूबसूरत है लेकिन बड़ा बदतहज़ीब और बेहया है, ज़बान से भी बेहयाई की बातें करता है और उसके आमाल में भी कोई हया नहीं है, उसकी ज़िंदगी में बेहयाई है, अगर वो चेहरे से कितना खूबसूरत क्यों ना हो उसकी बेहयाई की वजह से वो बुरा महसूस होता है, उससे नफ़रत होती है, नफ़रत महसूस होती है। इसलिए आदमी का हुस्न उसके किरदार में होता है, इसको याद रखिए, आदमी का हुस्न उसके किरदार में होता है। क्यों? इसलिए कि हुस्न सिर्फ जवानी की हालत में होता है, आदमी बूढ़ा हो जाए तो क्या बदसूरत हो गया? वाकई आप देखिए, यानी हुस्न असल इंसान की कैरेक्टर में होता है, चाहे वो कितना ही बदसूरत क्यों ना हो, अगर कैरेक्टर अच्छा है, उसका किरदार अच्छा है, वो खूबसूरत है। बहरहाल अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, मा कान अल हया फी शैइन इल्ला ज़ानहु वला कान अल फुहश फी शैइन इल्ला शानहु। इमाम अहमद और इमाम अल बुखारी ने अल अदब में और इमाम तिर्मिज़ी और इब्न माजा ने इसको रिवायत किया है और रिवायत सही है। क्या फरमाते हैं कि जिस चीज़ में भी हया होती है, ये हया उस चीज़ को और ख़ूबसूरत मुज़य्यन कर देती है, और बेहयाई जिस चीज़ में भी आ जाती है उसको बदनुमा, बदसूरत बना देती है। देखिए, जिस चीज़ में हया होती है, हया की वजह से वो चीज़ क्या हो जाती है, चाहे वो इंसान हो या कुछ भी हो, उलमा ने यहाँ तक के कहा है कि हया जिसमें भी हो जाए, ये इस तरह से यानी कहा गया है, मुनावी वगैरह की आप शरह देखेंगे तो आपको मिलेगा, जिस चीज़ में भी, मुबालगा के तौर पर आपने फरमाया क्योंकि हया इंसान में होती है ना भाई, तो यहाँ कहा जिस चीज़ में भी हया आ जाए, हया इतनी ऊंची चीज़ है कि किसी भी चीज़ में उसको ले आओ, हया अगर उसमें आ जाए तो चीज़ क्या हो जाएगी, खूबसूरत बन जाएगी, ज़ीनत उसमें आ जाएगी। और बेहयाई ऐसी बुरी चीज़ है कि जिस चीज़ में बेहयाई आ जाए वो चीज़ क्या हो जाती है, बदनुमा, बदसूरत हो जाती है। तो मालूम हुआ कि असल ज़ीनत हया है, इसलिए वो ख़वातीन जो अपनी ज़ीनत का इजहार करती हैं बेहयाई के तौर पर, वो ये सोचें कि इससे ये ज़ीनत नहीं है, ये बेहयाई है, ये जिस्मानी एतबार से, जेवर के एतबार से ज़ीनत हो सकती है, किरदार के एतबार से ये क्या है, बदसूरती है, और असल खूबसूरती किरदार की होती है। तो इस हदीस से मालूम होता है कि इस्लाम में हया की कितनी अहमियत है और हया ख़ुद ज़ीनत है, नबवी औसाफ में से है, इस्लाम की खुसूसी खूबियों में से है, और हया अगर निकल जाए तो वो चीज़ बदसूरत हो जाती है। आइए देखते हैं हिजाब की अहमियत और फजीलत क्या है। एक औरत को अपने आप को छुपाना चाहिए
और राजह कौल ये है, ज़्यादा बेहतर ये है कि एक औरत अपने पूरे बदन को छुपा ले, चेहरा भी छुपाए, चेहरा भी छुपाए। ये एक अलग बहस है, इसको मैं दूसरे दर्स के लिए संभाल के रख रहा हूँ, इसमें ले आऊँगा, लंबा हो जाएगा बहुत, उसको मुस्तकिल मैं एक अलग दर्स के लिए, क्योंकि आजकल ख्वातीन में बात चल रही है कि चेहरा खुला रखना चाहिए, इसको हम अलग से डिस्कस करेंगे। राज कौल ये है कि औरत को चेहरा छुपाना चाहिए। आइए हम देखते हैं कि हिजाब के ताल्लुक से, अपने आप को छुपाने के ताल्लुक से, पर्दा अख्तियार करने के ताल्लुक से क्या बातें आई हैं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, ला तुबाशिरिल मरअतु अल मरअता फतनअतहा लिज़ौजिहा कअन्नहु यन्ज़ुरु इलैहा। इसको इमाम अल बुखारी ने रिवायत किया है। आप फरमाते हैं, कोई औरत ऐसा न करे कि अपने शोहर के सामने किसी और दूसरी औरत की खूबसूरती, उसके सिफात तफसीली तौर पर बयान करे, ऐसे गोया कि उस औरत को देख रहा हो। कोई औरत वो ऐसी दिखाई देती है, उसकी नाक ऐसी, उसके कान ऐसे, उसके दांत ऐसे, पूरी तफसील से उसके बारे में, वो ऐसी है किसी औरत की सिफात, एक औरत अपने शोहर के सामने इतनी तफसील से बयान न करे गोया कि ये आदमी देखना, अभी देखने की ज़रूरत नहीं, इतनी तफसील से बता रहा है, तो उस औरत के औसाफ, उसकी खूबसूरती, उसकी तफसील ऐसे बताना कि गोया कि ये उसको देख रहा है, ये मना है, तो उस औरत का खुद सामने आना कैसा होगा? समझ में आ रहा है? एक आदमी देख तो नहीं रहा है उसको, अब वो औरत उसकी तफसील बता रही है, अब ये इमेजिनेशन उसको दे रही है, तो एक इंसान को जीनत का इमेजिनेशन देना बुरा है, तसव्वुर देना बुरा है, तो उस औरत का खुल के सामने आना कितना बुरा होगा? समझ रहे हैं बात को? मिन बाबी औला बुरा होगा। इस्लाम में हिजाब की और औरत की जीनत के छुपाने की इतनी ज़्यादा अहमियत है कि औरत को सामने लाना तो दूर बात है, उसका अपनी जीनत का इजहार करते हुए किसी आदमी के सामने पेश करना, ये और ये तो बुरा है, ये भी बुरा है कि एक औरत की सिफात कम से कम कानों के हिसाब से बयान की जाए, आँखों के हिसाब से नहीं। तो इस हदीस से बात मालूम होती है कि अगर औरत के औसाफ का बयान करना बुरा है, तो उसका खुद चल के सामने आ जाना उससे ज़्यादा बुरा है। तो इससे पर्दे की अहमियत इस्लाम में मालूम होती है। और आगे आइए, हिजाब इंसान के दिल की तहारत से, पाकीजगी से ताल्लुक़ रखता है। हिजाब का असर किस चीज़ पर है? समाज में, माशरे में, अगर लोगों में, मर्दों में अपनी निगाहों को झुकाने का मामूल हो और ख्वातीन में अपने आप को छुपाने का मामूल हो, तो ऐसा माशरा, ऐसे माशरे के अफराद के दिलों में पाकीजगी और तहारत होती है। लेकिन अगर ख्वातीन में इजहार जीनत का मिजाज हो और मर्दों में निगाह भर के लज्जत उठाने का मामूल हो, तो ऐसा समाज दिल के एतबार से बीमार समाज होता है और दिलों में गंदगियां पैदा हो जाती हैं। हिजाब दिल की पाकीजगी का सबब है, मर्द के लिए भी और औरत के लिए भी। हाँ, यहाँ ये बात याद रखें कि कुरान में जो आयत आई है, कुल लिलमुमिनीना यगुद्दु मिन अबसारिहिम, तो ये मर्दों के लिए हिजाब नहीं है। बाद लोगों ने कहा कि इस्लाम में मर्दों के लिए भी हिजाब है, औरतों के लिए भी हिजाब है, ये बात सिरे से गलत है। मर्दों के लिए हिजाब नहीं है, मर्दों के लिए निगाह नीचा करना है। हिजाब कहते हैं छुपने को, तो मर्द छुपता है क्या? वो निगाह झुकाएगा। मर्दों के लिए हिजाब नहीं, औरतों के लिए हिजाब है, तो ये बात अच्छी तरह से याद रखें। बाद मुकर्ररीन इस तरह से कहते हैं कि मर्दों का हिजाब आँखों का नीचा करना है और औरतों का हिजाब अपने आप को छुपाना है, ये तहकीकी एतबार से गलत है, उलमा ने गलत कहा है इसको, ये सही नहीं है। मर्दों के लिए हिजाब नहीं है, हिजाब का हुक्म किसके लिए है? औरतों के लिए है। और मर्दों के लिए निगाह झुकाना, निगाह झुकाने को गद्दुल बसर कहते हैं, हिजाब नहीं कहते हैं, गद्दुल बसर निगाह नीची करना। बहरहाल अल्लाह ताला ने फरमाया, वइदा सअलतुमूहुन्न मताअन, वइदा सअलतुमूहुन्न मताअन فاسألوهن من وراء حجاب ذلكم أطهر لقلوبكم وقلوبهن। आप देखिए इसका पस मंज़र किसके लिए है? अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बीवियाँ, अज़वाज मुतहरात, मुसलमानों की कौन हैं रिश्ते के एतबार से? माँ हैं, उम्महातुल मोमिनीन हैं।
लेकिन ये रिश्ता ईमानी एतबार से है, नसब या रदात के एतबार से तो नहीं है, नसब के एतबार से नहीं है, ये ईमानी एतबार से, दीनी एतबार से अल्लाह ने इसको हमको दीनी एतबार से हमारी माँ करार दिया, उम्मातुल मोमिनीन। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इन्नमा अना मिथ्लु अबीकुम वअल्लिमुकुम, मैं तुम्हारे लिए बाप की तरह हूँ, तुमको सिखाता हूँ। तो ये दीनी एतबार से रिश्ता है। तो इनके सिलसिले में माँ के एतबार से उम्मातुल मोमिनीन के बारे में अल्लाह ने क्या फरमाया, व इदा सअलतुमुहुन्न मताअन, अगर तुमको नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बीवियों से कोई चीज़ मांगनी हो घर जाकर, तो क्या करो, फसअलुहुन्न मिन वराए हिजाब, तुम पर्दे के पार से उनसे मांगो। यानी तुम्हारे और उनके बीच में क्या होना चाहिए, हिजाब होना चाहिए। हिजाब हैजाबा से, हैजाबा का मतलब होता है छुपना, छुपना, एहताजबा छुपना, अपने आप को छुपा लेना, हिजाब छुपाने की चीज़। इसकी तफसील मैं आगे आऊँगा जब इंशाल्लाह कभी हम इस मसले पर गौर करेंगे कि हिजाब एक्चुअली इसको कैसे करना चाहिए, आज के दर्स में उसका वक्त नहीं। हम एक जनरल सेंस में ले रहे हैं, बेहयाई के मुकाबले में कुछ ही पर्दा नहीं करना, उसके बिलमुकाबिल आज का हमारा दर्स है। लेकिन चेहरा खुला रखें नहीं रखें, क्या हिजाब कैसा, नया मॉडर्न हिजाब कैसा, वो हम अगले दर्स में कभी देखेंगे तफसील से इंशाल्लाह। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बीवियों के सिलसिले में अल्लाह ने फरमाया, वइदा सअलतुमुहुन्न मताअन, जब तुम अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बीवियों से कुछ मांगो, कोई चीज़ मांगो, जाकर घर पे कुछ मांगना पड़ेगा, फसअलुहुन्न मिन वराए हिजाब, तो तुम हिजाब के पार से उनसे मांगो। ऐसा करना क्या है, आपस में इस तरह का हिजाब इख्तियार करना, ज़ालिकुम अतहरु लिकुलूबिकुम वक़ुलूबिहिन, ये चीज़ तुम्हारे दिलों के लिए भी पाकिजगी का ज़रिया है और उनके लिए भी दिलों के लिए पाकिजगी का ज़रिया है। हिजाब के ज़रिए से तुम्हारे दिल भी पाक साफ रहेंगे और उनके दिल भी पाक साफ रहेंगे। तो मालूम हुआ कि हिजाब दिलों की पाकी का ज़रिया है। दिलों में शहवत का पैदा होना, दिलों में बुरे ख़यालात का आना, ये हिजाब के हटने की वजह से होता है। और आप जानते हैं कि पहले दिल बिगड़ता है फिर दीन बिगड़ता है कि नहीं, पहले दिल बिगड़ता है फिर पूरी ज़िंदगी बिगड़ती है। आदमी के बदन में वो गोश्त का टुकड़ा दिल है जिससे सारा जिस्म जुड़ा हुआ है, आमाल बिगड़ते बाद में, पहले आदमी का दिल बिगड़ता है। तो ये अमल ऐसा है कि जिससे दिल सुधरता है, पाक रहता है। तो हिजाब का बहुत बड़ा असर इंसानों के कुलूब पर होता है अखलाकी एतबार से। आप समाज के दिलों को सुधारना चाहते हैं, समाज में हिजाब लाइए, अपने आप लोगों के दिलों में पाकिजगी पैदा होगी, ऐसा माशरा पाकीज़ा दिलों वाला माशरा बनेगा। ये एक हमको चाबी बताई गई है समाज सुधार के एतबार से। आज देखिए दुनिया भर में कितने क्या क्या गुनाह होते हैं, हिजाब एक ज़रिया है उसके लिए, उसके लिए ज़रिया है उन गुनाहों की रोकथाम के लिए। ये सूरह अल अहज़ाब की आयत नंबर 53 है। 3, हिजाब औरत के लिए इफ़त और पाक दामनी है, उसकी अपनी इज़्ज़त की हिफाजत है, उसकी उसके लिए सफाई है, उसके लिए इस्तेफाफ़ है। वो इफ़त, इफ़त का मतलब क्या होता है, गंदगी से अपने दामन को बचाना, गंदगी से अपने दामन को बचाना। अल्लाह ताला ने फरमाया बूढ़ी औरतों के लिए, अब सोचिए आप, औरत का हुस्न और उसकी जीनत किस उम्र में होती है, बुढ़ापे में, बुढ़ापे में तो पूरा खूबसूरती कम होती चली जाती है और तजर्बा बढ़ते जाता है, लेकिन जवानी में ख्वाहिशात ज़्यादा होती हैं और जीनत भी, यानी बहुत ही फितने का वक्त होता है कि जीनत अपने उरूज पर और ख्वाहिशात अपने उरूज पर है, तो दोनों जब जमा हो जाएं गड़बड़ हो सकती है, इसलिए यही इम्तहान का वक्त उसका होता है। इसीलिए क़ियामत के दिन 5 सवालों में से एक सवाल क्या है, जवानी की सलाहियत, जवानी की ताकत को कहाँ खर्च किया है, तो बहुत बड़ा फितना है ये। अल्लाह ताला ने बूढ़ी औरतों के सिलसिले में कहा, वो औरतें जो निकाह की उम्मीद छोड़ चुकी हों, वल कवाइद मिन निसा इल्लाती ला अर्जुना निकाहन, वो औरतें जो अब घरों में बैठ चुकी हैं, कौन सी, अल्लाती ला अर्जुना निकाहन, जिनको अब निकाह की कोई उम्मीद नहीं है, कि ऐसी उम्र उनकी हो गई है कि अब क्या निकाह करेंगी, निकाह की उम्र चली गई
और एकदम अभी कोई दूसरा भी उनसे निकाह की तमन्ना नहीं करेगा। ऐसी एकदम बुरी औरतें हैं कि पूरे दांत भी अभी गिनती बिगड़ गई, उसके कैलकुलेशन ख़राब हो गया अभी, और चेहरे पर झुरिया इतनी कि गिनना मुश्किल, बाल सर में सफ़ेद इतने कि अब क्या गिनेंगे, सफ़ेद नहीं काले गिनना पड़ रहे हैं अब। एक उम्र चली गई उसकी निकाह की उम्र, क्योंकि इस उम्र में जाकर औरत की शहवत भी एकदम मांद पड़ जाती, नहीं के बराबर हो जाती है। तो ऐसी औरतें इनके बारे में क्या है, फलैस अलैहिन्न जुनाहुन अन यदअन थियाबहुन गैर मुतबर्रिजातिन बिज़ीनह, उनके लिए कोई हरज नहीं है कि वो अपने दुपट्टे उतार रखें, बशर्ते के इस तौर पर नहीं कि वह अपनी जीनत का इजहार करती फिरें, यानी उनके लिए हिजाब में इतनी सख्ती नहीं है, उनके लिए हिजाब में इतनी सख्ती नहीं है कि उस ज़माने में जो है इस तरह से पूरा अपने ऊपर डाल लेना, अपने आप को छुपा लेना, और चादर वगैरह पूरा छुपा लिया, अपने आप को बिल्कुल छुपा लिया, इतना सख्त उनके लिए नहीं, क्योंकि इनकी जीनत ये भी नहीं है। इनके लिए उम्र के इस हिस्से में अब रिश्ता भी कहीं से आने वाला नहीं, अब रिश्ता तो नहीं आएगा, अब फरिश्ता आएगा, अब ऐसी उम्र हो चुकी है। तो ऐसी उम्र में ऐसी ख्वातीन अगर वो अपने दुपट्टे और ज़्यादा ऊपर का जो एकदम बहुत चेहरा छुपाना वगैरह मामला है, ये अगर उतार रखें ना, इसको इख्तियार करें, कोई गुनाह उनके ऊपर नहीं है, कोई गुनाह इनके चेहरे को देख के कोई फितने में नहीं पड़ेगा, तो इनके ऊपर कोई गुनाह नहीं है। आगे हम फिर आएंगे इन आयात पर अगले दर्ज में। अई अदान फ़िया बहुन्ना गैर मुतबर्रिजातिन बिज़ीनह, लेकिन आगे अल्लाह ने क्या फ़रमाया, वह अई यस्तअफ़िफ़ना खैरुल्लहुन वल्लाहु समीउन अलीम, लेकिन फिर भी इसके बावजूद हरज तो नहीं है, लेकिन फिर भी वो पाक दामनी इख्तियार करें, यानी उसको इख्तियार करें, तो ये क्या है, उनके लिए बेहतर है, ज़्यादा बेहतर है, और अल्लाह बड़ा सुनने वाला जानने वाला है। यानी अगर वो नहीं करती हैं तो कोई बात नहीं, यानी ज़्यादा हिजाब स्ट्रिक्ट हिजाब नहीं करती हैं कोई बात नहीं है, लेकिन फिर भी वो करें तो ज़्यादा अच्छा है। तो आप सोचें कि जब बूढ़ी औरतों के लिए जिनकी निकाह की उम्मीद नहीं है, इतना मामला है कि उनके लिए कहा गया वह अई यस्तअफ़िफ़ना, अगर वो इफ़्फ़त को इख्तियार करें, इसको पाक दामनी अल्लाह ने कहा, अपने दामन को पाक रखो, क्यों अपने चेहरे को और अपने पूरे इसको जो है ज़ाहिर जीनत को करके अपने आप को क्यों धब्बा लगाती हो, अपने आप को छुपाए रखो, ज़्यादा अच्छा है। इस्तेफ़ाफ़ के माने अपने आप को बचाए रखना, अपने आप को बचाए रख, वो अपने आप को इससे बचाए रखें, ये ज़्यादा बेहतर है। तो मालूम हुआ कि जब उनके लिए ऐसा है जिनकी निकाह की उम्मीद नहीं है, तो जिनके लिए अभी रिश्ते नहीं आए और आ रहे हैं, उनके लिए कितना ज़्यादा होगा, समझ सकते हैं आप। यानी इसको कहते हैं मिम बाबी अवला, यानी जब ये ऐसा है इससे ज़्यादा बढ़ के, तो और ज़्यादा बढ़ के होगा। जैसे कोई आदमी कहे कि माँ बाप को अल्लाह ने कहा उफ तक मत कहो, तो कोई आदमी गाली दे और कहे उफ मना है ना, गाली तो चलती है, चलेगा, तो कोई आदमी गाली दे दे और कोई आदमी हाथ उठाए तो कहे अल्लाह ने क्या मना किया है, उफ, तो ये उफ नहीं है, ये तो गाली है, मारपीट है। तो कोई आदमी कह सकता है उससे क्या कहा जाएगा, अरे उफ बोलना मना है, तो गाली देना उससे क्या है, ज़्यादा बुरा है, मिम्बा भी औला मना है, समझ सकते हैं इसको आप। जब ये बुरा है तो वो तो उससे ज़्यादा बुरा है। तो एक ऐसी औरत जो जिसका निकाह की उम्मीद नहीं है, उसको कहा जा रहा है अगर वो हिजाब इख्तियार करे तो ज़्यादा बेहतर है, तो उस औरत के लिए कितना ज़्यादा है कि जिसका अभी जीनत अभी अपने उरूज पर है, उसको कितना ज़्यादा हिजाब करना पड़ेगा। और इस आयत से मालूम हुआ कि अल्लाह ने हिजाब को क्या करार दिया, पाक दामनी, अपने दामन को बचाए रख, अपनी इज्जत को संभाल के रहे। ये सूरह नूर की आयत नंबर 60 है, और आगे आइए, हिजाब हिफाजत है, सिक्योरिटी है, हिजाब पिंजरा नहीं है, हिजाब क्या है, हिजाब हिमा है, सिक्योरिटी है। कि एक औरत जब हिजाब में बाहर निकलती है तो वो ये खामोश ज़बान में कहती है कि मेरी जीनत सबके लिए नहीं है, ये रिस्ट्रिक्टेड एरिया है, मेरा मामला कैसा है, रिस्ट्रिक्टेड है, मेरी जीनत सबके लिए नहीं है। लेकिन एक औरत अगर बग़ैर हिजाब की निकलती है और जीनत के साथ निकलती है, ये इस बात की अलामत है, वो खामोश ज़बान में कह रही कि मैं तुम्हारे लिए जीनत करके निकली हूँ। आप बताइए किरदार के एतबार से कितना बुरा है,
और ये गुनाह की दावत है कि नहीं है भाई। एक औरत है जो हिजाब नहीं करती है, पूरी जीनत के साथ बाहर क्यों निकली और घर में जाएंगे तो एक औरत है घर में जीनत नहीं कर रही है, निकाह वाली औरत है, निकाह हो चुका है उसका, घर में देखेंगे शौहर आया घर पे, देखा तो बाल मशरिक में और दुपट्टा मगरिब में और चेहरे पे पूरी जो है बर्तन धो के काली लगी हुई है नाक पोछते वक्त में, और ऐसी एकदम खूबसूरत कि देख के शौहर ही पीछे हटे कदम ये कौन है। और बाहर जब निकल रही है तो कोई आदमी जाए बाजू से तो वापस जाके पलट के देखे कौन गया। आप बताइए किस बात की अलामत है ये, क्या है यानी ये क्या है, किसके लिए जीनत की तूने, तेरा निकाह किससे हुआ और जीनत किसके लिए की है। औरत का काम है कि शौहर के लिए जीनत इख्तियार करे, इसलिए कि इसका निकाह उसके शौहर से हुआ है, न ये कि वो किसी और के लिए जीनत इख्तियार करे। हाँ, पर्दे में औरत जीनत इख्तियार करे और औरतों औरतों में करे तो बहुत अच्छी बात है भाई, क्या मसला है इसमें, कोई मसला नहीं है। लेकिन बग़ैर पर्दे के एक औरत दूसरों के लिए जीनत इख्तियार करे, कितनी शर्म की बात है, उसके कैरेक्टर पर सवालिया निशान खड़ा कर रहा है कि तो दूसरों को अपनी तरफ मुतवज्जा करना चाहती है और शौहर को नहीं, क्या है। तो ये बहुत बुरी चीज़ है। तो एक औरत के लिए अब ऐसा जब होता है तो क्या होता है, जाहिर बात है दावत देंगे तो दावत कबूल भी की जाएगी, है कि नहीं है, जब दावत देंगे आप तो दावत कबूल भी की जाएगी। फिर जो आवारा किस्म के लोग होंगे वो सीटियाँ भी मारेंगे, वो पीछा भी करेंगे, वो चिट्ठियाँ भी फेंकेंगे, और वो रास्ते में जब रूट मालूम पड़ जाएगा और रूटीन मालूम पड़ जाएगा तो बैठ के ये देखो ये टाइम है आने का कॉलेज से, बैठेंगे, ये जाने का टाइम है, ये आने का टाइम है, सीटी बजाएंगे, गाने गाएंगे, किसी दिन सोचेंगे जब ये कुछ बोलती नहीं है सीटी मारने पे तो थोड़ा चल के साथ भी चल के देखेंगे, और साथ में चल के भी अगर कुछ नहीं बोल रही है तो फिर थोड़ा सा धक्का भी देंगे। तो ये औरत जो है अगर मुजयन होके आ रही है तो लोगों को लग रहा है ये दावत दे रही है, मुतवज्जा कर रही है अपनी तरफ, तो हम मुतवज्जा हैं। लेकिन एक औरत अगर पर्दे के साथ जा रही है तो थोड़ा आदमी डरेगा, भाई ये पर्दे वाली औरत है, मामला बड़ा खड़ा होगा अगर पर्दे वाली औरत को छेड़ूंगा तो। और एक औरत अगर जीनत के साथ माशरे में निकलेगी, आप बताइए, तो इससे दिलों में गंदगी मर्दों के पैदा होगी, और मर्दों में जानवरों की तरह भी तो हैं जिनको न कानून का डर है, न अल्लाह का डर है, न कोई डर है, न बेइज्जती का डर है। फिर ऐसा हो सकता है कि वो किसी औरत के ऐसे लिबास जो एकदम ही उसको अपनी तरफ मुतवज्जा करने वाले हों वो कुछ भी कर सकता है। और कितने जिना हो रहे इसकी वजह से, क्यों ने जिना, एकदम खूबसूरती के साथ जा रही आ रही है, अब वॉचमैन रोज़ाना देख रहा है, अब वो वॉचमैन हिफाजत के लिए था, वॉचमैन क्या किया, यही उसके लिए मुसीबत बन गया, बना कि नहीं बना। ऑफिस में देख रहे हैं अच्छे कपड़े पहन के जा रही हैं हर दिन, लाल पीले नीले गुलाबी हरे, अब ऑफिस में लोग देख रहे हैं, ओवर टाइम जिस दिन है मैं भी ओवर टाइम करता हूँ, और ओवर टाइम करके उसने वो ऐसी औरत नहीं है कि जो इतनी हद तक जाएगी, वो तो बस जीनत का इजहार कर रही है, लेकिन नतीजा क्या हुआ, उसकी सज़ा क्या मिली, उसके साथ जिना हो गया। आप देखिए, आप अखबार पढ़ेंगे तो आपको सारी चीज़ें मिलेंगी। तो ये जो हमारा माशरा है बेहयाई, इसकी वजह से जिना की नौबत हमारे माशरे में आ रही है, और कई औरतों की इज्जत खतरे में हो जाती है इसकी वजह से। तो बेपर्दगी बहुत बड़ा रिस्क मोलना है, और पर्दा उस रिस्क से अपने आप को बचाना है। समाज में अगर सब पर्दे वाले हों तो जब निगाहें ख़राब नहीं होंगी तो दिल क्यों ख़राब होंगी भाई, दिल में आदमी कोई पत्थर है, आदमी अगर किसी खूबसूरत औरत को देखेगा उसके दिल में तमन्ना पैदा होगी, और वो आदमी उसकी तरफ मुतवज्जा होगा, और मालूम नहीं क्या आगे हो सकता है। अगर उस आदमी का दीन अगर मजबूत नहीं है और अगर बेहयाई का जज्बा ख़ुद उसके दिल में भरा हुआ है, वो आदमी कुछ भी कर सकता है। तो यहाँ यानी अल्लाह ताला ने कुरान करीम में ख़ुद ये बात बताई, अल्लाह ने फरमाया या अय्युहन नबी कुल लिअज़्वाजिका व बनातिका व निसाइल मुमिनीन, ए नबी कहिए अपनी बीवियों से, अपनी बेटियों से, और ईमान वाले मर्दों की बीवियों से, मुसलमानों की भी औरतों से, उनसे कहो, निसाउल मुमिनीन, उनसे आप कहिए, युदनीन अलैहिन्न मिन जलाबीबिहिन, अपने जिलबाब को, जिलबाब वो कपड़ा होता है जो सर पे से डाला जाता है और घूंघट के तौर पर चेहरा जिससे छुप जाता है, अपने जिलबाब को क्या करो, अपने ऊपर
डाले रखो। ذَلِكَ أَدْنَى أَنْ يُعْرَفْنَ فَلَا يُؤْذَيْنَ, ये इसलिए है, ये लटकाना और नीचे डालना पर्दा इसलिए है, أَنْ يُعْرَفْنَ فَلَا يُؤْذَيْنَ, कि ये पहचान ली जाएँ, أَنْ يُعْرَفْنَ فَلَا يُؤْذَيْنَ, और इनको कोई तकलीफ़ न पहुँचाए, ये पहचान ली जाएँ कि ये औरत पर्दे वाली औरत है, ये दावत नहीं दे रही है, इसको छेड़ के अदावत होगी, ये पर्दे वाली औरत है तो पर्दे वाली औरत को कोई छेड़ेगा नहीं, उसके साथ इस तरह की कोशिश कोई करेगा नहीं, क्यों, इसलिए कि अपने आप को छुपा के चल रही है, ये पाक दामन औरत है, ये इफ़त वाली औरत है। ज़ालिका अदना अई अल्लाह अई योरफना फ़ला उदैन, ताकि ये नुकसान न पहुँचाया जाए इनको। तो क़ुरान हमको बता रहा है कि पर्दा औरत को एक बहुत बड़े नुकसान से बचाने के लिए है। लेकिन औरत कैसे समझती है, ऐसा थोड़ी रहता, हमारी आज़ादी ख़त्म करने के लिए ये है। बहुत सारी औरतें पढ़ लिख लेती हैं, मालूम नहीं क्या पढ़ती जाके, उनके जहनों में एजुकेशन ये डाल देता है कि औरत को पर्दा क्या है, उसकी तरक्की में रुकावट है, तरक्की में रुकावट नहीं है। आप बताइए, स्पीड लिमिट होती है ना रास्तों पे, क्या आपको देर से पहुंचाने के लिए है, स्पीड लिमिट होती, इससे ज़्यादा स्पीड नहीं चाहिए इधर, वरना आपको क्या होगा, फ़ाइन। बोले हमारी गाड़ी भाग सकती है, हम भगाना चाहते हैं, स्पीड लिमिट रखने वाले आप कौन होते हैं। बोले भाई, स्पीड लिमिट आपके लिए जुल्म नहीं है, स्पीड लिमिट क्यों है आपके लिए, एक्सीडेंट होगा इससे आपका, आपके भले के लिए। लेकिन आदमी को समझता नहीं, समझता जिसको नहीं समझता उसका क्या होता, एक्सीडेंट होता है। तो एक इंसान एक चीज़ को अपने लिए पाबंदी इस एतबार से देखता है कि उसमें जुल्म और दबाव है, लेकिन बाज़ औक़ात उसके भले के लिए होता है। एक बच्चे को बोलेंगे बाहर मत जा, अब उसको नहीं मालूम, उसको बोले आप कुछ भी मेरे ऊपर जुल्म कर सकते क्या, मैं तो जाऊँगा, बाहर जाएगा गाड़ी आएगी, पानी है ज़्यादा झाँक के मत देख, बालकनी है ज़्यादा झाँक मत, उसको नहीं समझ में आता है। तो बाज़ औक़ात कवानीन और हदें इंसान को अपने ऊपर जुल्म महसूस होती हैं, लेकिन उसमें उसके नुकसान से बचाव होता है, तो हम नहीं जानते हैं, अल्लाह जानता है। और आज हमारे सामने खुल के आ चुका है कि बेहयाई के नताइज कितने ज़्यादा हो चुके हैं। तो यहाँ पर अल्लाह ने फरमाया, ذَلِكَ أَدْنَى أَلَّا يُعْرَفْنَ فَلَا يُؤْذَيْنَ, ये इसलिए है ताकि तुम, यानी يُعْرَفْنَ, ताकि पर्दे वाली औरतें दूसरी औरतों से अलग पहचानी जाएँ, ये औरतें वैसी नहीं हैं, ये अलग औरत है, ये पहचानी जाए ताकि कोई उसको छेड़े नहीं। फ़ला उदैन, उनको तकलीफ़ न पहुंचाई जाए, ये सूरह अलहज़ाब में आयत नंबर 59 है। तो हिजाब औरत के लिए हिफाजत है, हिजाब दीनी गैरत का तकाजा है, इंसान की गैरत भी तो कोई चीज़ है। एक औरत को कैसा अच्छा लगता कि पराए मर्द उसको देख के खुश हो, यानी उसकी खूबसूरती से मौज लें, अच्छी चीज़ है, यानी मेरी खूबसूरती शो के लिए है, मुझको देख के लोग अपनी मर्द पराए मर्द कैसे घटिया किस्म के लोग हैं रास्ते में और फॉल और चोर उचक्के और कैसे भी लोग जो हैं बदकिरदार किस्म के लोगों के लिए मेरी खूबसूरती उनके दिलों की तस्कीन का ज़रिया बने, मैं उनके लिए कोई शो हूँ, मैं उनके लिए कोई यानी ब्यूटी प्रोग्राम हूँ। एक औरत की गैरत नहीं है, उसको शर्म नहीं आती इस चीज़ से, उसको एहसास नहीं होता कि भाई मैं इसके लिए मैं जीनत का सामान हूँ, उसकी गैरत होती कि नहीं। जब ख्वातीन को दुनिया के कानून के एतबार से बग़ैर पर्दा रहने की आज़ादी है, तो ये मेरी आज़ादी का सही इस्तेमाल है, मेरी चॉइस है, मैं अपने आप को छुपा सकती हूँ। भाई कोई औरत अपने आप को नहीं छुपा सकती, अगर वो इसके लिए आज़ाद है तो मैं पर्दा इख्तियार करके अपने आप को छुपा के मैं क्यों ये नहीं कर सकती, अपने आप मेरी आज़ादी नहीं है, उसकी आज़ादी का सही इस्तेमाल है। वो ये बताता है कि ये राइट टू प्राइवेसी है, उसका अपने आप को प्राइवेट रखने का राइट है, ये कि मैं सबके लिए नहीं हूँ, मेरी जीनत मेरे शौहर के लिए है, और मेरा चेहरा और मेरे बारे में मुझको देखना मेरे घर वालों का हक है जो मेरे लिए महरम है, मैं सबके लिए नहीं हूँ, मैं सबके लिए नहीं हूँ, ये उसका एक अलामत है, उसकी गैरत है, उसके शौहर की गैरत है, उसके शौहर की गैरत, उसके भाई की गैरत है, उसके बाप की गैरत है, कि बाप और बेटी जा रहे हैं और बेटी पर्दे से नहीं है और सब लोग देख रहे हैं उसको रास्ते से, बाप के दिल पे क्या गुजरती है। शौहर जा रहा है और बीवी बेपर्दा है साथ में जा रहे हैं और लोग इसको नहीं देख रहे उसको देख रहे हैं, शौहर के दिल पे क्या गुजरेगी,
और सामने से लोग देख रहे हैं और वो उनको देख रहा है कि ये मेरी बीवी को देख रहे हैं, क्या गुजरेगी उसके दिल पे। गैरत है, इससे दिलों के अंदर दूरियां पैदा होती हैं, दिल टूटते हैं, दिलों में नाउम्मीदी और मुरझायापन पैदा होता है और इससे फसाद पैदा हो सकता है। कोई देख रहा है क्या देख रहा, देख झगड़ा शुरू हो जाएगा इससे। बोलेगा इतना है तुमको तो फिर पर्दा करके निकलो ना, बोल सकता है कोई आदमी, हक रखता है भाई, इतना सज धज के बाहर निकलने की ज़रूरत क्या है तुमको, ऐसा अच्छा दिखेगा तो हम देखेंगे ना भाई, हमारी आँख है आपकी आँख से थोड़ी देख रहे हैं हम। तो दूसरों को एक आदमी की गैरत उसको बुरा लगता है और किसी को बुरा नहीं लगता है तो सोचे वो गैरत वाला है कि नहीं है। वाकई गैरतमंद आदमी को बुरा लगता है तो इससे कत्ल गारत गरी और क्या नहीं हो सकता है। तो गैरत का तकाजा है हैतमी ने अज़वाजिर में, हैतमी ने, हैतमी ता से है सा से नहीं है, तीन नुक्ते नहीं दो है। अज़वाजिर अन इख्तिराफिल कबाइर कहते हैं वकान अली रज़ी अल्लाहु अन्हु यकूल अला तस्तहूना अला तगारून, तुमको हया नहीं है, शर्म नहीं आती, तुमको गैरत नहीं है। यत्रुकु अहदुकुम इमरातहु तखरुजु बैन अर्रिजाल, तुम में से एक आदमी अपनी औरत को छोड़ देता है और वो लोगों के बीच में बाहर निकलती है। तंदुरु इलैहिम व यंदुरून इलैहा, वो उनको देखती है वो उसको देखते हैं, तुमको शर्म नहीं आती है, यानी तुमको गैरत नहीं है। ये गैरत के ख़िलाफ़ है, एक आदमी की वाकई रुजूला उसकी मर्दानगी के ख़िलाफ़ है कि लोग उसकी बीवी को अपनी निगाहों की लज्जत का ज़रिया बनाएं, ये बहुत बुरी चीज़ है। तो हिजाब में इंसान के जो गैरत के जज्बात हैं, हर आदमी में गैरत के जज्बात होते हैं, उसकी तस्कीन है, उसकी गैरत का लिहाज रखा गया है, एक औरत की गैरत का लिहाज रखा गया है, हिजाब उसके लिए गैरत है। तो ये पाँचवीं चीज़ है जो हिजाब के फ़वाद मकासद और उसकी फजीलत के एतबार से हैं। आइए देखते हैं कि सलफ़ में हिजाब का मामला कैसा था। वहाँ पर हिजाब न होना और किसी मर्द का किसी औरत को देखना बहुत बुरा माना जाता था पर्दे के हुक्म के बाद। आइए देखते हैं, मुग़ीरा इब्न शोबा कहते हैं अतैतु नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फ़ज़करतु लहु इमरातन अख्तुबुहा, मैं अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आया और मैंने कहा कि एक औरत है, एक खातून है, मैं उनसे निकाह करना चाहता हूँ। फ़क़ाल इज़हब फ़ंज़ुर इलैहा, आपने कहा जाओ देखो उसको, क्योंकि निकाह करने से पहले अगर किसी से निकाह का इरादा है तो उसको देखना चाहिए। बाद में नहीं बोले ये देखो क्या शादी करें मेरी ऐसी, बाद में सता रहा उसको फिर पसंद नहीं आई, तो पहले देखने का था ना, बाद में उसको तकलीफ़ दे रहा है, तो पहले ही देख लेना चाहिए। हाँ ये नहीं कि रोज़ाना घर पे जाए मिलने के लिए चाय पीने के लिए, बोले हदीस में आया ना ऐसा, हदीस में एक बार आया, देख लिया ना हाँ ठीक है मालूम पड़ा ना कौन है, हाँ ठीक है जाओ घर को, ये नहीं कि रोज़ जा रहा अस्सलाम वालेकुम भाई क्यों आया, अरे हदीस में आया देखने को, आओ ज़रा सामने लाओ बस। तो ये सही नहीं है। तो बहरहाल तो उन्होंने कहा कि मैं निकाह करना चाहता हूँ, आपने कहा जाओ देखो देख लो। फ़इन्नहु अजदरु अन युदम बैनकुमा, इसलिए कि तुम्हारा उसको देखना तुम दोनों के बीच में महब्बत के बाकी रहने का दायम रहने का ज़रिया है, देखेगा तो दिल में थोड़ी और महब्बत रहेगी। फ़अतैतु इमरातन मिनल अंसारी फ़क़तबतुहा इला अबवैहा, तो एक अंसारी खातून के घर को मैं गया और उसके माँ बाप के सामने मैंने रिश्ता रखा, माँ बाप के सामने। कॉलेज में बच्चे हमारे क्या करते हैं, हाँ पहले लड़की को रिश्ता जाता फिर बाप को लड़की बताती है, तो सब पहले सेटिंग यहाँ हो जाती फिर बाद में बचा कुचा मामला उधर तय होता घर पे, तो बाकी सब पहले हो चुका होता है। ये सही नहीं है, इस्लाम में जायज़ नहीं है, इस्लाम में जायज़ नहीं कि लड़की लड़के बात इस तरह से करें और आपस में इस तरह के मामला तय करें, सही नहीं है। तो ये गए उस ज़माने देखिए कैसा होता था, माँ बाप से बात रखी, माँ बाप के सामने बात रखी। वा अखबरतुहुमा बिकौल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और मैंने बताया कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद बोले देखो, तो मैं आया देखता हूँ अभी, मैंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात उनके सामने रखी। फ़कअन्नहुमा करिहा ज़ालिक, वो कहते हैं ऐसा मुझको महसूस हुआ कि इनको बहुत बुरा लगा ऐसा, अरे देख रहा है कैसा कैसा देखेगा, मतलब उनको अच्छा नहीं लगा कि ये पराया मर्द आए और हमारी बच्ची को देखे, तो उन्होंने इसको पसंद नहीं किया। देखिए वहाँ इसे मतलब मालूम क्या पड़ता है, वो माशरा कैसा था,
उसमें ऐसा नहीं था, हाँ देखने आया तो सामने तो है देखना कैसा है, ऐसा नहीं था। उनको बुरा लगा कि मतलब हमारी बच्ची पर्दे में है, ये कैसा देखेगा ये पराया मर्द उसको, यानी पर्दा वहाँ इतना था, इतना स्ट्रिक्ट था माशरे में। और कहते हैं कि फा समितु ذلك المرأة وهي في خدرها, लेकिन मैंने पर्दे के पार से जिस औरत से मैं रिश्ते के लिए आया था मैंने उसको सुना, उसने पर्दे के पार से कहा, वो पर्दे में थी सामने आई नहीं चाय लेके, वो पर्दे के पीछे, पर्दे के पीछे सामने नहीं आई वो, उसने पर्दे के पीछे से ही बात की। قالت إن كان رسول الله صلى الله عليه وسلم أمرك أن تنظر فانظر وإلا فأنشدك, उस औरत ने क्या कहा, उस लड़की ने क्या कहा, अगर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने देखने का के लिए तुमको कहा है तो देखो वरना मैं तुम्हें डराती हूँ अल्लाह से, अनशुदुका यानी अल्लाह याद दिलाती हूँ मैं तुमको, याद रखो तुमको ताकीद करती हूँ बिल्कुल नहीं देखना, हाँ अगर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा है ठीक है फिर, यानी देखिए नबी की ताअत का कितना यानी मिजाज उनके अंदर था कि बिल्कुल पसंद नहीं ये चीज़ हमको, हाँ लेकिन अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा है तो ठीक है देख लो, यहाँ उल्टा है, देखिए वहाँ नबी के हुक्म से सामने आने के लिए तैयार है, क्या आज नबी के हुक्म से पीछे जाने के लिए तैयार है, ऐसा होना चाहिए ना कि हाँ हमारा दिल तो चाहता है बेपर्दगी लेकिन अगर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा है पर्दे में जाओ तो हम जाएंगे फिर, ऐसा होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए, फरमाबरदारी ऐसी होना चाहिए। तो उनको तबान बहुत बुरा लगा, कैसे सामने आने का इनके, अजनबी आदमी के सामने आना है हम नहीं आते, हाँ लेकिन अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अगर कहा है तो ठीक वरना याद रखो बहुत गलत काम है ये, यानी ये चीज़ हमारा दिल नहीं चाह रहा है इसको, लेकिन हाँ नबी ने कहा है तो ठीक है फिर सही है। कअन्नहा अअज़मत ज़ालिक, साहबी कहते हैं कि ऐसा लग रहा था उसके बोलने में कि उसके नज़दीक ये बहुत भारी चीज़ थी कि वो मेरे सामने आए, बहुत भारी चीज़ थी। क़ाल फ़नज़ा